लोहा जमीन के नीचे, सोना जमीन के नीचे, पानी जमीन के नीचे, चांदी जमीन के नीचे, शोला जमीन के नीचे, दाना जमीन के नीचे, दुनिया की तमाम नेमतें जमीन के नीचे और जमीन इंसान के पैर के नीचे। इंसान कहाँ से आया? जमीन से आया। जाएगा कहाँ? जमीन में जाएगा। हूरो मलायक और जिन्नात ने किया है तुझे अशरफुल मखलूकात। ये सारा जहाँ बना है तेरे लिए, तू बना है मेरे लिए। पैरों में जमीन है, सर पर आसमान, सुनने को कान दिए हैं, कहने को जुबान, तेरे लिए ही बना है सारा जहाँ। तू नहीं मान लेता बंदे, कह तो रहा है कुरान, कभी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान।